देखिए दोस्तों, मशरूम का सब्जी। आज हम मशरूम की सब्जी बनाने वाले हैं। इसीलिए मशरूम को धोने से पहले इसमें थोड़ा सा आटा डाल के, आटा छिड़क के, तब फिर इसको रगड़ रगड़ के साफ़ कर लीजिए। फिर इसको पानी से धो लीजिए तो मशरूम अच्छा से साफ़ हो जाता है इससे, इसीलिए। देखिए दोस्तों, मशरूम का सब्जी। आज हम मशरूम की सब्जी बनाने वाले हैं। इसीलिए मशरूम को धोने से पहले इसमें थोड़ा सा आटा डाल के, आटा छिड़क के, तब फिर इसको रगड़ रगड़ के साफ़ कर लीजिए। फिर इसको पानी से धो लीजिए तो मशरूम अच्छा से साफ़ हो जाता है इससे, इसीलिए। देखिए दोस्तों, अब मशरूम को 2 बार में हम काटेंगे। इसको अच्छा धो लिए हैं हम। अब इसको दो भाग करके काट लेंगे इस तरह से। देखिए, मशरूम की सब्जी हम बनाएंगे। सरसों का तेल डाल रहे हैं, उसके लिए हम जीरा का फोड़न डालेंगे। तेज पत्ता डालेंगे। सरसों लगाइए, इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज काट के रखा है, ठीक है। देखिए दोस्तों, प्याज भुना गया है। अब इसमें हम आलू भी डालेंगे। मशरूम की सब्जी में आलू भी डालते हैं। आलू लाल हो जाएगा तब इसमें मसाला डालेंगे। आलू को हम पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। मशरूम में ये डालने के लिए हम दही में थोड़ा सूखा मसाला सब डाले हैं, जैसे हुआ कि जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्चा पाउडर, यही सब इसमें डाले हैं हम दही में। अब इसको इसमें डाल देते हैं मशरूम में। इसमें मिला के थोड़ा देर के लिए छोड़ देंगे इसको। देखिए दोस्तों, आलू लाल हो गया है, पानी भुजा गया है। तो हम इसमें ये मसाला डालेंगे। इसमें है लहसुन, मिर्चा, आदि। ये भुजा जाएगा तब इसमें जो मशरूम को हम मैरिनेट करके रखे हैं ना, दही और सूखा मसाला के साथ, उसको इसमें डाल देंगे। देखिए दोस्तों, इसका तो भुजा गया है पूरा आलू के साथ। अब हम इसमें यही डाल देंगे जो मशरूम हम मैरिनेट करके रखे थे ना, उसको डाल देते हैं। अब इसको भूनना है इसके साथ। इसके साथ हम कच्चा प्याज भी डाले थे ऊपर से, इसी के साथ भुजाएगा ये। भूनना है अच्छा से लाल सा। भुजा गया मशरूम और आलू। कितना अच्छा लग रहा है ना दिखने में। मेरे स्टाइल से बनाइएगा। अगर आप लोग अच्छा लगा तो मेरे
चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। हो गया।